एक गांव में टॉमी नाम का कुत्ता और मीना नाम की बिल्ली रहते थे। दोनों शुरू शुरू में एक दूसरे से लड़ते रहते थे। टॉमी को लगता था कि मीना उसका खाना चुरा लेगी और मीना को लगता था कि टॉमी उसे भगा देगा। एक दिन गांव में एक बड़ा सांप आ गया। मीना डर गई, लेकिन टॉमी ने भौंक भौंक कर सबको बुलाया। दोनों ने मिलकर सांप को भगाया। गांव वालों ने उनकी हिम्मत की तारीफ की। उस दिन से टॉमी और मीना सबसे अच्छे दोस्त बन गए। वे साथ खेलते, खाते और सबकी मदद करते थे। लेकिन अभी तक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।